हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, लास्ट वीडियो में हमने सैमसंग के बेसिक के बारे में जाना था। आज हम जानेंगे एलजी के बारे में। फ्रेंड्स, जैसे आप देख रहे हैं कि ये एक एलजी का मॉडल है वॉशिंग मशीन का, और ये देखिए ये इसका मॉडल नंबर है WP95171। 6.5 kg की ये वॉशिंग मशीन है। अप्रॉक्सीमेट 6.5 किलो तक ये बार उठा सकती है। तो चलिए जानते हैं सबसे पहले इसके बेसिक के बारे में। ये देखिए, ये एक प्लास्टिक की बॉडी की वॉशिंग मशीन है। इसकी जो बॉडी है टोटली प्लास्टिक की है। ये इसका जो टप है वो भी प्लास्टिक का है। जानते हैं सबसे पहले इसके बेसिक स्विच के बारे में। ये वॉश सेलेक्टर है। ये इस साइड पर रखेंगे वॉश पे जाएगा। ये देखिए वॉश का एरो बना हुआ है। इस साइड पे करेंगे ये स्पिन पे आ जाएगा। ये देखिए स्पिन का, ये सुखाने का, जहाँ जो हमारा जो फ्लो होता है वाटर का, उसका ये निशान बना हुआ। लिखा नहीं इन्होंने स्पिन, लेकिन वह डिज़ाइन दे दिया है। जहाँ पर लिखा मेंशन आ रहा है, ये देखिए स्पिन। इस साइड को करेंगे, ये देखिए जहाँ पर वॉश लिखा आ रहा है। ये इसका वाटर इनलेट है, जहाँ पर पाइप लगा के आप पानी डाल सकते हैं। बात करते हैं सबसे पहले वॉश टाइमर की। इसमें भी वॉश टाइमर लगा है 15 मिनट्स का। इसमें जो वॉश टाइमर लगा है, इसमें वॉश टाइमर जो लगा है ये देखिए मैनुअली लगा है, इलेक्ट्रॉनिक नहीं है। सिंगल टाइमर है ये अलग से है, ये अलग से है। सैमसंग में हमने देखे थे वो डबल आते हैं, लेकिन वो इलेक्ट्रॉनिक होते हैं। एलजी में ये देखिए इन्होंने सिंगल टाइमर दिया हुआ है। और जहाँ पर इन्होंने साफ मेंशन किया हुआ, ये देखिए डोंट रोटेट। कहने का मतलब है इसको इधर को आपने घुमाना है क्लॉकवाइज, इसको वापस नहीं लेके जाना है। बिकॉज उसका रीज़न ये है कि ये मैनुअली है, ये इलेक्ट्रॉनिक नहीं है। जो इलेक्ट्रॉनिक टाइमर होते हैं उनको आप पीछे ले जाएंगे कुछ नहीं होगा, लेकिन जितने भी मैनुअली टाइमर होते हैं जब इनको आप वापस घुमाएंगे, इनके ख़राब होने का जो खतरा है बना रहता है। ख़राब होने का रिस्क बढ़ जाता है। अप्रॉक्सीमेट ये टाइमर अगर इसको बार बार पीछे घुमाएंगे आप, तो ये बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं। इसलिए इन्होंने साफ मेंशन किया हुआ है डोंट रोटेट। ये था वॉश टाइमर, ये 15 मिनट्स का है। जहाँ पर आप लाएंगे 3 मिनट चलेगा, जहाँ पर 6 मिनट्स, 9 मिनट्स, 12 मिनट, 15 मिनट्स, और जहाँ पर वापस ऑफ हो जाएगा। ये अपने आप ही वापस चला जाएगा विदाउट इलेक्ट्रिक। इसको किसी भी पावर की ज़रूरत नहीं है, ये ऑटोमेटिक ही वापस चला जाएगा। और जो मैनुअली टाइमर होते हैं, इनको जब हम रोटेट करते हैं तो इनमें एक नॉइस आनी शुरू हो जाती है बिना किसी करंट के। चलिए मैं एक बार इसको प्यार से बंद कर देता हूँ। नेक्स्ट बात करते हैं स्विच की, वॉश सेलेक्टर। ये देखिए ये वॉश सेलेक्टर का स्विच है। जहाँ पर जेंटल कपड़े, नॉर्मल जो हल्के फुल्के, जहाँ पर नॉर्मल कपड़े हमारे घर के जो है, और जहाँ पर स्ट्रॉन्ग कपड़े, आपने स्ट्रॉन्ग कपड़े धोने हैं तो इसको जहाँ पर रखना है। नॉर्मल धोने हैं जहाँ पर रखना है। जेंटल जो हमारे घर के हल्के फुल्के कपड़े हैं, फिर आपने स्विच को जहाँ पर कर देना है। ये इससे इसकी वायर जो होती हैं इससे अटैच होती हैं, लेकिन ये इसके साथ नहीं है, लेकिन इसकी वायर इसके साथ है। इसमें एलजी में भी डबल आते हैं, तो उनमें जो होता है वो दोनों अटैच होते हैं, साथ में वर्क करते हैं। ये भी वर्क साथ में करते हैं, लेकिन इनका कनेक्टिविटी और साफ की है, बिकॉज ये मैनुअली वर्क करता है और जहाँ पर जो स्विच दिया हुआ है। फ्रेंड, नेक्स्ट स्टेप की बात करते हैं। ये है ड्रेन सेलेक्टर हमारा। अगर हमने जब कपड़े धोने हैं वॉश रिंस पे रखना है। जब हमने कपड़े धो के पानी बाहर निकालना, हमने इसको जहाँ पर ड्रेन पे ले आना है। ये नीचे बेल्ट से, डंपिंग रबर से अटैच होता है। और जहाँ पर ये देखिए उन्होंने मेंशन किया हुआ आफ्टर ड्रेन, जहाँ पर मेंशन किया हुआ है आफ्टर ड्रेन टर्न नोब टू वॉश। ये देखिए जहाँ पर उन्होंने मेंशन किया हुआ आफ्टर ड्रेन टर्न नोब टू वॉश रिंस पोजीशन। ये तो ड्रेन का स्विच। नेक्स्ट है स्पिन टाइमर। ये देखिए जहाँ पर ये भी ऑफ है, ये भी मैनुअली टाइमर है। नॉइस आने लगी,
और जहाँ पर भी साफ लिखा हुआ है डोंट रोटेट, जहाँ पर करेंगे आप 1 मिनट चलेगा, जहाँ पर 2 मिनट चलेगा, जहाँ पर 3 मिनट्स, 4 मिनट, 5 मिनट्स, जहाँ तक ये 5 मिनट्स तक ही टाइमर जो स्पिन का काम करता है। और इसमें ये वॉश का बजर लगा हुआ है। जब वॉश का ये टाइमर, जब हमने इसका टाइम सेट कर दिया, 6 मिनट्स का हमने टाइम सेट किया, जो 6 मिनट होने से थोड़ा सा पहले ये जो बजर है ये आवाज़ देने लग जाता है। आप चाहे और काम कर लो और मशीन अपना वर्क जो करता रहेगा। ये देखिए जहाँ पर इसका इम्पेलर लगा हुआ है, जो नीचे बेल्ट से, नीचे गियर बॉक्स है, गियर बॉक्स से बेल्ट है, बेल्ट से ये मोटर से अटैच होता है। इसी तरह बात करते हैं स्पिन की। ये देखिए स्पिन में जहाँ पर वार्निंग दे रखी है इन्होंने, आप इसकी जब भी यूज़ करें गाइडलाइन इसकी जरूर पढ़ें। आफ्टर एवरी 15 days टेक आउट द ड्रेन कवर, क्लीन इट एंड पुट इट बैक। ये देखिए सब कुछ मेंशन किया हुआ है। जहाँ पर भी कुछ वार्निंग दे रखी है, जहाँ पर LG जो सर्विस है उनकी, जहाँ इसका टोल फ्री नंबर है, ये भी इन्होंने मेंशन किया हुआ है। तो फ्रेंड्स ये देखिए ये है इसका ड्रेन का स्पिन का टप, और जहाँ पर हम अपने कपड़े डालते हैं, कपड़े डाल के हमें ऊपर कवर लगाना होता है, और ये नीचे डायरेक्ट मोटर से अटैच होता है। जब इसकी सील खराब होगी नीचे पानी मोटर में डायरेक्ट चला जाता है। वॉश में इसके उल्टा है, वॉश में पानी जो है गियर बॉक्स से डायरेक्ट नीचे चला जाता है, लेकिन मोटर में नहीं डलता क्योंकि मोटर बेल्ट से अटैच होती है। ये जो स्पिन की मोटर है ये बेल्ट से अटैच नहीं होती, ये डायरेक्ट अटैच होती है, इसलिए इसमें जल्दी पानी डल जाता है अकॉर्डिंग टू वॉश टाइमर। फ्रेंड्स अब चलते हैं इसकी बैक में, देखते हैं बैक में क्या क्या है। सबसे पहले बात करते हैं, ये देखिए जहाँ पर मेंशन किया हुआ साफ साफ इसका मॉडल नंबर LG WP 95171। ये देखिए स्पेसिफिकेशन दी है, इनपुट जो है 360 वाट, वॉश की, स्पिन की है 260, कैपेसिटी 6.5 किलो और स्पिन की है 5.5 किलो। और ये देखिए वोल्टेज दी है 220 50 हर्ट्ज पे काम करती है। जहाँ पर इसकी डिमेंशन दी हुई है, जहाँ पर LG का लोगो लगा हुआ है। वायरिंग डायग्राम भी इन्होंने दे रखा है। ये देखिए अगर आपने इसको नोट करना, आप इसको इजीली नोट कर सकते हैं। अब चलते हैं फ्रेंड्स, ये देखिए हमने इसकी वॉश की मोटर खराब थी, हमने वॉश की मोटर इसकी निकाली हुई है। और ये देखिए हमारा पेचकस अंदर ही इसके रखा हुआ है, स्क्रू ड्राइवर ये अंदर ही है। ये इसका गियर बॉक्स है जो ऊपर अटैच होता है उसके साथ, एम्पेलर के साथ। गियर बॉक्स के साथ जो बेल्ट लगी होती है, गियर बॉक्स के साथ बेल्ट लगी होती है जो कि जहाँ पर मोटर के साथ अटैच होती है। और ये देखिए जहाँ पर ये इसकी ड्रेन की सिस्टम है, ये ऊपर बेल्ट जो होती है ऊपर ड्रेन की स्विच के साथ जाती है। और ये जो होती है ये इसकी मोटर की, स्पिन की मोटर की जो ब्रेक होती है ये इससे अटैच होती है। ये डायरेक्ट की हुई है किसी ने, ऐसे ही चल रही है। जहाँ पर डंपिंग रबड़ अंदर होती है इसको आप खोल के इजीली साफ भी कर सकते हैं। और ये इसका वाटर आउटलेट है। ये देखिए स्पिन की मोटर है जो कि ऊपर डायरेक्ट देखिए शाफ्ट के साथ अटैच की हुई है। ये इसमें डबल स्क्रू होता है, एक स्क्रू दे देखिए ये शाफ्ट ऊपर वाली के साथ अटैच है, एक ये स्क्रू है नीचे वाला स्क्रू जो है नीचे मोटर के शाफ्ट के साथ अटैच है। ये इसका ब्रेक का सिस्टम है, जैसे लेदरेट होते हैं जहाँ पर ये कवर होता है, जब ये हम ढक्कन को नीचे करते हैं तो ये टाइट हो जाती है। इस तरह से ये वर्क करता है। ये इसका कैपेसिटर लगा हुआ है 4 वायर, ये देखिए स्पेशली 4 वायर इसमें लगी हुई हैं। 9.5 UF जो है वो है रनिंग का, और स्टार्टिंग का यहाँ पर साफ मेंशन नहीं किया, अप्रॉक्सीमेट 6 UF का ही होता है।
ये LG का जेन्युइन कंडेंसर है, स्पेशली मेड फॉर LG। ये LG को सप्लाई करते होंगे, कंपनी का नाम कुछ मेंशन नहीं है लेकिन LG का कस्टर है। तो फ्रेंड्स, ये तो था LG की वॉशिंग मशीन के बारे में बेसिक। नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी मोटर वाइंड करेंगे और बताएंगे कि इसको कैसे वाइंड कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक्स।